अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आमना तलहा। और आज मैं आपसे जो बात कर रही हूँ वो है कफ सिरप। तो मैंने कहा मौसम बहुत ख़राब चल रहा है और आजकल बहुत कफ और फ्लू फीवर ये सब बहुत वायरल है। तो मैंने कहा मैं आपको बताऊँ कि जो मैं यूज़ करती हूँ वो ऑल कफ सिरप और एक करशी शरबत दूध से। ये दोनों बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव और बहुत ही बेस्ट सिरप हैं। वैसे तो देखिए बहुत सारे कफ सिरप्स हैं, लेकिन ये है कि भाई ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि ये बहुत ही इफ़ेक्टिव है, स्पेशली ऑल कफ। वैसे दूध से भी बहुत अच्छा है। तो मैंने कहा मैं आपको दोनों बता दूं। और ख़ासकर इसमें अच्छी बात ये भी है कि ये ऑल कफ जो है वो शुगर पेशेंट्स भी ले सकते हैं, क्योंकि ये शुगर फ्री है। कोफर भी है, देखिए बहुत सारे हैं। मैं ये नहीं कह रही कि बाकी सब अच्छे नहीं हैं, लेकिन ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस था क्योंकि ये मुझे बहुत अच्छे लगे और ये बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं। इसे यूज़ करते ही फ़ौरन ऐसे लगता है जैसे नाउ आई एम बेटर नाउ। तो फिर मैंने कहा मैं आप लोग को बताती हूँ और आप लोग प्लीज़ इसको यूज़ करें और मुझे अपनी दुआ में याद रखिएगा। और इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट किसी अच्छे से टॉपिक के साथ आप लोग के साथ हाज़िर होंगी। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ओके, टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।